Assalamu alaikum and welcome everyone. So some of you guys please type in the message box if you can hear my voice. Can you hear my voice? Sir. Yes, sir. So let's get started with today's lecture. First of all, I would like to again remind you about how to join the calendar if somebody is new in the class. So I am sharing my desktop first. Okay, I think now you can see my desktop. So on the left side, there are several buttons. So the most important to you is the calendar. So when you go in the calendar, then you can see all the upcoming meetings which are going to held today or in the future. So let's suppose today is 17th of July. So here is mentioned the lecture. So you can just click on the join button to join the meeting either, or you can see elsewhere the button of join meeting to connect in the meeting. Assalamu alaikum, sir. Another thing is the helping material. So to see the books and slides, you have to go to the Teams tab. And files. And in the files menu, here. There is a folder class material. So in the class material folder, you may have the access to all the helping material, whether it is book, slides, or any other thing which I will show for your help. Okay, so anybody have some question regarding this? I think rule number 299. The question. Hello, assalamu alaikum, sir. Assalamu alaikum, sir. Rule number 299 की question आपका जो है आप देखें. सर मैं पूछ रहा था कि हमारे असाइनमेंट्स का ऑप्शन नहीं शो हो रहा, चूंकि हमारे जो अकाउंट है वो जीमेल को सिंक किया हुआ माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट में, तो वो कह रहे थे कि जो ऑफिस 360 जिनके पास अकाउंट है सिर्फ उसमें असाइनमेंट्स का ऑप्शन शो होता है. Okay, now it's better. Assalamu alaikum, sir. Please type in the message box if you can hear my voice clearly. Okay, so this was about how to join the meeting and see the material shared within the class. So now let's continue our yesterday's lecture.
Yesterday we were discussing about the introduction of Arduino board, and we have discussed the basic building blocks, the different parts of the board and components which are embedded on the board. So today we will just discuss a little further about this. This is a board. So yesterday, as you know, that we have discussed that there are six analog inputs. Here you can see these are the six analog inputs where you can attach some analog sensors. And this is the reference voltage. This is optional, and normally 5 volt by default. And Arduino microcontroller has a 10-bit resolution. It will be clear when we start programming. Like when you give input to a sensor, then it will return some value 0 to 1023. Like the maximum value you can achieve is 1023. It will be in the case of potentiometer. If you are using some potentiometer, then the minimum value will be 0 and maximum value will be 1023. And we have to calibrate every sensor within these values. सर आपके पास क्लियर नहीं आ रही, उर्दू में बोलो। एंड रिजल्ट इज प्रोपोर्शनल टू द पिन वोल्टेज। इफ यू रिमेंबर द वोल्टेज total सर जी आपकी आवाज नहीं आ रही। सर आपकी आवाज सही तरह नहीं आ रही है। साउंड
आवाज बिल्कुल नहीं आ रही, कुछ समझ नहीं आ रहा, ना वीडियो आ रही है सर। आपकी आवाज नहीं आ रही बहुत अच्छी। सर डेस्कटॉप के बाद अभी तक आवाज नहीं आई, डेस्कटॉप की दफा आई थी उसके बाद अभी तक नहीं आई। सर वो डेस्कटॉप के तक सिर्फ आवाज आई थी उसके बाद तो एक लफ्ज भी नहीं आपकी आवाज इधर सुनाई दी, तो उसके कुछ you have two options, either you can take analog values or digital values. And we will go into much detail in programming how to take analog values and digital values. So first of all, we will discuss here some sensors. So these are different types of potentiometers. I think we will discuss these types of sensors and actuators more details in the instrumentation and measurements subject. Because potentiometers, they are of mainly three types. I think two types. So in the bottom, this is the sliding wire potentiometer, and this is the conventional rotary type potentiometer. So its values varies, like you it may have the value of 1 kilo ohm or several 1 kilo ohm to several kilo ohms. You can have 10 kilo ohm potentiometer or even 25 kilo or whatever value you want. So we can use this potentiometer as a volume knob or to control the brightness of a light or to control the volume of any audio device.
and there will be several computer sensors which we can use with Arduino boards. So these are the activities which we can do in that. So this is just we are going through the introduction, so I'm just skipping this. This is photo register, and you can also use LED or light dependent register to control the light in the daytime and night time. And this is PWM. And yesterday I mentioned that these are the square waves in which you can control the on time and off time by setting this duty cycle. Duty cycle means you can set how much time the waveform is high and how much time it is at a lower state. So just for instance, this is 25% duty cycle, which means it is on for only 25% of the total input cycle. Which means that it is on only for 25% and off for 75%. Likewise, this is 50% duty cycle, so it is on for half of the time and off for half of the time. And similarly, 75% means it is on for 75% of the time and off for 25% of the time. While 100% means it is continuously on for all the input time. So PWM pins are available at pin number 3, 5, 6, 9, 10, 11. So from these 6 pins, you can take PWM output. So PWM waveform can be used to control the brightness of an LED. Like if you want to increase the intensity of LED or make it more bright, so you have to servo motor input which rotates 45 degrees, 90 degrees, and then so on. So this servo motor, it is maximum rotated up to 180 degrees. And like if there is zero duty cycle, means the signal is continuously at the zero state, then it will not move. And if you give it a high voltage, like DC voltage, which is continuously at the high state, then it will rotate up to 180 degrees. Coming to the programming right now. And transistors, these can be used as a switching device in the circuit. You know that transistors, they can either use as amplifiers or switch.
So here we can also use MOSFET as a switching element. So this is also some programming activity. We are not start programming right now, just discussing the components or sensors that we can use. Yes, Liaquat, you can ask question. सर आपकी आवाज़ नहीं आ रही, क्वेश्चन क्या करें सर? दिस इज की समझ आ रही है और एंड की समझ आ रही है, इसके बाद कुछ भी नहीं आ रहा सर। जी व्यापक, आप क्वेश्चन पूछें, आपको कोई क्वेश्चन है तो। सर पूछा तो है, आपकी आवाज़ नहीं आ रही थी और सिर्फ दिस इज की समझ आ रही और कुछ भी नहीं सर, आवाज़ नहीं आ रही आपकी, क्या करें सर हम? It's strange, I'm not getting any response from you guys. Please write in a text box if you can hear my voice. So we just continue. I don't know if it's going well or not. So the control relays, they are also a switching element, and it is electromagnetically activated. So the relay operation, you are well aware about this. These are magnetically coupled coils which are activated by providing DC voltage. And this is the relay driver. We are not going to this, so just the introduction part we want to cover in these slides. Okay, roll number 299. Hello, assalamu alaikum sir. Roll number 299. Assalamu alaikum sir. Sir, aapki awaaz nahi aa rahi sir clear. Roll number 299, aap question kare. Sir, aapki awaaz nahi aa rahi. Sir, video bhi nahi aa rahi. Sir, aapki awaaz bhi bahut kam aa rahi hai aur aap video bhi nahi aa rahi. Okay, another I want to share with you guys. Here is a project book, which contains some hobby projects which you can perform skills. So this is not mandatory, but you can do this for your own business. Some of you guys may have the Arduino board or some
सर ना आपकी आवाज आ रही है और ना ही वीडियो आ रही है, कोई चीज समझ भी नहीं आ रही। सर काइंडली सर एक दफा सर आप हमारी भी सुन लें सर, हमें आपकी ना आवाज आ रही है और ना ही क्या नाम है कोई वीडियो शीडियो वो आ रही है, तो सर यहाँ फिर आप दोबारा से नेट सही करें।
नो सर, ना तो आवाज आ रही है ना वीडियो आ रही है सर। जब से आपने लेक्चर स्टार्ट किया बिल्कुल भी आवाज नहीं आ रही सर। एक तो आपकी आवाज बहुत कम आ रही है और साथ आप इंग्लिश में बोल रहे हैं। अब मैंने माइक्रोफोन चेंज किया, आप देखिए आवाज आ रही है। हां भाई जी सर, अब सही आ रही है, अब सही आ रही है। यस सर, यस सर, आवाज आ रही है। और सर काइंडली ना उर्दू में बोलिएगा। चलिए ठीक है। सर ग्रिड कितनी आ रही है? ये माइक आप म्यूट पे रखिए। आप सर वीडियो नहीं आ रही सर, आप किस रूम वाइस आ रही है? हाँ ये मैं स्क्रीन शेयर कर लूँ आपको, आ जाती है। चाहिए मैं स्क्रीन आप लोगों के साथ शेयर करने लगा। स्क्रीन नजर आ रही होगी एक बॉक्स में। स्क्रीन नजर आ रही है। आप ये मैसेज बॉक्स में टाइप कर दिया करें। तक हमने बेसिक वाले से वो सिर्फ डिस्कस किया कि इसमें आपका जो आर्डिनो बोर्ड है उसमें कौन कौन से एलिमेंट्स या कंपोनेंट्स लगे हुए हैं और उसकी इनपुट पिंस कौन सी हैं और जो एनालॉग पिंस हैं वो कौन सी हैं। ये थोड़ा सा हमने बेसिक ओवरव्यू सिर्फ देखा था। इसके साथ ही एक और ग्रुप आप लोगों से मैं शेयर करूँगा जिसमें कुछ बेसिक प्रोजेक्ट्स हैं या टास्क हैं। Although it's not the part of the assessment, मतलब आप अपने तौर पर चाहें इसको तो अपनी स्किल्स को ब्रशअप करने के लिए इसको देख सकते हैं। मतलब बेसिक टास्क होंगे, कोई LEDs से आप LEDs कनेक्ट करनी होगी या इसमें कोई और पोटेंशियल 14-15 टास्क हैं इस बुक में। तो ये ज़रूरी नहीं आप सारे करें, इसमें से अगर आप 5-6 भी कर लें तो कम से कम आपको कनेक्टिविटी जो है वो कंट्रोल में होगी और थोड़ा सा हैंड ऑन। जो बेसिक कंपोनेंट्स रिक्वायर्ड है ये आर्डिनो बोर्ड जो है ये अक्सर स्टूडेंट्स के पास होगा। इसके अलावा 9 वोल्ट की बैटरी और उसका जो कनेक्टर है वो होना चाहिए। ब्रेडबोर्ड, कुछ कैपेसिटर्स ऑन डिफरेंट वैल्यूज़ के, डायोड्स की ज़रूरत पड़ सकती है अगर आपको कहीं कोई रेक्टिफायर वगैरह बनाना है, लेकिन क्योंकि इनपुट आप डीसी फॉर्म में दे रहे होते हैं तो इसकी भी आई थिंक ज़रूरत नहीं होती, लेकिन फिर भी अगर है तो ठीक है, प्रोटेक्शन वगैरह के लिए यूज़ हो सकते हैं डायोड्स। इसके अलावा ये फिल्टर्स जो हैं ये आपके यूज़ होंगे अगर आपने कोई इमेज प्रोसेसिंग का टास्क परफॉर्म करना है, कहीं सनलाइट एक आ रही है उसमें से आपने डिफरेंट वेवलेंस की लाइट जो है वो एक्सट्रैक्ट करना है, तो उसके लिए फिर ये फिल्टर्स जो हैं यूज़ किए जाते हैं टू सॉर्टिंग आउट लाइट्स और डिफरेंट वेवलेंस। इसके अलावा एच ब्रिज, ये अगर आपने डीसी मोटर को कंट्रोल करना है तो ये एच ब्रिज की आईसी मिल जाती है, लेकिन ये बेसिक टास्क जब आपने परफॉर्म करना है उसमें इसकी रिक्वायरमेंट नहीं होगी। जंपर वायर्स थोड़ी होनी चाहिए कनेक्ट करने के लिए, एलईडीज़
डिफरेंट कलर्स की, और एलसीडी की भी ज़रूरत नहीं है। एलसीडी मतलब आगे आपके लैब्स वगैरह के टास्क होंगे तो उसमें रिक्वायर्ड हो। ये कनेक्टर अगर हो ठीक है, इसके बगैर भी बंदा आप डायरेक्टली जंपर वायर भी लगा सकते हैं। और बाकी ऑप्टो कपलर, फ्यूजो सेंसर, फोटो रजिस्टर, ये भी आपके मतलब जब आपके एडवांस थोड़े से टास्क आएंगे। फोटो रजिस्टर है ये आपका मतलब जहाँ लाइट कंट्रोल आपने करनी है वहाँ यूज़ कर सकते हैं। पोटेंशियोमीटर एक होना चाहिए क्योंकि इससे आप कोई अगर वॉइस कंट्रोल करनी है वो भी आप इससे कर सकते हैं, वोल्टेज कंट्रोल भी कर सकते हैं। किसी एलईडी की ब्राइटनेस जो है इसके अलावा पुश बटन ये भी मतलब आप अपने ब्राइटबोर्ड पे लगा सकते हैं अगर प्रोग्राम को रीसेट करना हो या स्टार्ट करना हो। रजिस्टर्स थोड़ा बहुत जो कॉमनली यूज़ होते हैं 1 kΩ, 220 Ω, 2.2 kΩ जो ईजीली अवेलेबल होते हैं। बाकी ये सर्विंग मोटर वगैरह भी मतलब मजीद जब फर्दर आप आगे बढ़ेंगे तब जरूरत होगी। अभी इनिशियल सिर्फ आपने RDM की कनेक्टिविटी अगर चेक करनी है उसमें इनकी ज़रूरत नहीं है, उसमें सिर्फ LEDs, जंपर वायर, पोटेंशियोमीटर ये थोड़ी बहुत चीज़ें तो काम चल जाएगा। ये कुछ डायग्राम्स डिवाइसेस की ये आपको रिक्वायर्ड होंगी अगर आपने कोई स्कीमेटिक डायग्राम बनानी है अपने सर्किट की या प्रोजेक्ट की सर्किट डायग्राम बनानी है, तो उसके लिए आपको इन कंपोनेंट्स के जो सिंबल्स हैं वो थोड़े पता होने चाहिए। अच्छा, ये बोर्ड का हमने जैसे कल डिस्कस किया था इसमें वही चीज़ रिवाइज की गई है। इसके डिफरेंट पोर्शन जो हैं, ये USB कनेक्टेड है, ये इसका अडॉप्टर जैक है, बाकी ट्रांसमिशन रिसीविंग के लिए LEDs हैं, और यहाँ आपकी राइट साइड पे डिजिटल पिंस हैं और ये लेफ्ट साइड पे एनालॉग, और इसी तरह ये पावर यहाँ आप देंगे और जो एडिशनल पावर आप यहाँ से किसी सेंसर को दे सकते हैं। ये आई थिंक ये आप ये बेहतर है एक दफ़ा अगर आप इसे गो थ्रू कर लेंगे तो ये आपको इसका आइडिया अच्छा हो जाएगा Arduino का। अगर किसी ने इंस्टॉल नहीं किया तो वो इंस्टॉलेशन गाइड भी यहाँ अवेलेबल है, वो यहाँ से देख के Arduino को अपने लैपटॉप में या कंप्यूटर जो भी यूज़ कर रहे हैं उसमें इंस्टॉल। बाकी वही चीज़ें जो आपको कल बताई थी कि पहले आपने बोर्ड सेलेक्ट करना है, उसके बाद जो उसकी कॉम पोर्ट है वो सिलेक्ट करनी है। तो इसमें हर टास्क से पहले बताया हुआ है कि इसमें कौन कौन से कंपोनेंट्स रिक्वायर्ड हैं। अब इसमें जैसे एक रजिस्टर चाहिए, LED चाहिए और एक ये पुश बटन है। इसकी एक्टिविटी को टेस्ट करने के लिए पहले हर कंपोनेंट की थोड़ी डिस्क्रिप्शन और फिर ये ब्रेड, ये सिर्फ इन्होंने LED जो है रजिस्टर के थ्रू कनेक्ट की है। रजिस्टर जो है ये सिंपली करंट लिमिटिंग रजिस्टर होता है कि क्योंकि LED जो है उसमें अगर एक्सेस करंट फ्लो करेगा तो बर्न आउट हो जाती है, तो इसीलिए LED के साथ हम एक रजिस्टर लगा देते हैं जो करंट को लिमिट कर देता है। तो ये सिंपली इसमें Arduino बोर्ड से Arduino बोर्ड से 5 वोल्ट लेके LED को ऑन किया गया। टास्क है लेकिन इससे आपको ये कंफर्म हो जाता है कि आपका Arduino जो है वो आपके लैपटॉप के साथ मतलब प्रॉपरली कनेक्ट हो गया। बस Arduino बोर्ड है वो इसको ट्राई कर सकते हैं। इसी में फिर ये इन्होंने पैरेलल स्विचिंग की है, सीरीज और पैरेलल दोनों की होंगी। ठीक है, जब तक आप दोनों बटन प्रेस नहीं करेंगे LED ऑन नहीं होगी। पैरेलल में ये है कि इन दोनों में से कोई एक बटन पे अगर आप प्रेस कर देंगे तो आपकी LED जो है ऑन हो जाएगी।
किस तरह आपके स्टेयर केस सिनेरियो होता है कि जैसे सीढ़ियों के सीढ़ियों में कोई लाइट लगी हो तो उसका एक स्विच मतलब नीचे होता है और एक स्विच ऊपर होता है, तो उन दोनों में से कोई भी बटन आप प्रेस करें तो वो लाइट ऑन हो जाती है। तो ये पैरेलल स्विचिंग जो है ये स्टेयर केस केस में जो है, बाकी बेसिक चीज़ें ही हैं आप लोगों ने इलेक्ट्रिक सर्किट में पहले। तो ये आप टास्क वन जो है ये आप देख लीजिएगा, ड्यूमो बोर्ड पहले से किसी के पास है, अदरवाइज़ ये कि थ्योरेटिकल इसका एक बेसिक ओवरव्यू सिर्फ होना चाहिए एग्ज़ाम के हवाले से। एग्ज़ाम में आपने कोडिंग थ्योरेटिकली करनी है, बाद जो टास्क परफॉर्म होने वो जब आपकी लैब स्टार्ट होगी उसमें इसमें इंट्रोडक्शन ही आज मज़ीद कंटिन्यू किया हमने, और इसमें मेरे ख्याल से बीच में वॉइस भी प्रॉब्लम हो गई थी, तो किसी का क्वेश्चन कोई रह गया तो पूछ ले, मैं हैंड रेस करके आप क्वेश्चन पूछ सकते हैं। मोहतिशिम रहमान जी आप क्वेश्चन पूछें। सर वो आप काइंडली अगर ये स्लाइड्स तो शेयर कर दें। स्लाइड्स मैंने शेयर कर दी थी कल, वो आप अपनी क्लास में, ये मैं आपको दिखाता हूँ, ये जब आप माइक्रोसॉफ्ट टीम्स ये टीम्स के टैब में आप अपनी स्लाइड्स में जाएंगे, जब ये स्क्रीन पे आपको दिखा देता हूँ, ये स्क्रीन आपको नज़र आ रही है, इसमें आप टीम्स में जाएंगे, टीम्स में जाके ये टॉप पे देखें यहाँ स्टार्टिंग में पोस्ट्स हैं, इसके बाद सेकंड टैब जो है फाइल्स, फाइल्स में जाके यहाँ फाइल्स पे जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ क्लास मटेरियल के नाम से एक फोल्डर होगा, तो यहाँ ये आर्डिनो बुक ये भी रखी हुई है और जो स्लाइड्स हैं वो भी शेयर की हुई है, तो ये आपको यहाँ मिल जाएंगी। बाकी ये प्रोजेक्ट बुक जो है ये भी मैं शेयर कर दूंगा, वो भी आपको यहीं मिलेगी। ठीक है, ओके, थैंक यू सर। किसी का कोई क्वेश्चन? हाँ जी, 261 सर, जो आपने लिंक हमसे शेयर किया था कल की रिकॉर्डिंग का, वो वीडियो में तुम्हें कहाँ पे मिल गया है उस लिंक पे? वो क्या बाद में क्या डिलीट हो गया था? उसमें शायद डिलीट हो गई जब इसमें, क्योंकि अभी चीज़ें थोड़ी थोड़ी समझ आ रही हैं। अब वीडियो रिकॉर्डिंग का इसमें ये है कि जब तक भी कोई एक मेंबर भी साइन इन रहेगा, मतलब मीटिंग में ज्वाइन रहेगा, तो ये मीटिंग जो है ना एंड नहीं होती, मतलब आप जैसे जैसे लीव करते जाएंगे तो जो रिमेनिंग स्टूडेंट्स मतलब मीटिंग में ज्वाइन होंगे, जब तक आखिरी स्टूडेंट लीव नहीं करेगा मीटिंग कंटिन्यू रहेगी। आखिरी स्टूडेंट जब लेफ्ट कर जाएगा उसके बाद रिकॉर्डिंग जो है वो ऑटोमेटिकली उसकी आपका जो टीम का जो चैट बॉक्स होता है मैसेज बॉक्स उसमें ऑटोमेटिकली वो जनरेट हो जाती है वीडियो रिकॉर्डिंग की। अब वो मेरे ख्याल से शायद उसमें कोई टाइम रखा है उन्होंने कि वो एक दो घंटे के लिए शायद अवेलेबल होती है, या उसका भी क्लियर नहीं है मुझे, लेकिन मैंने लिंक भी आपको कल शेयर किया था उसका। चलें अगर किसी को चाहिए तो मैं उसका मैंने उसको यूट्यूब पर भी कर दिया, लेकिन वहाँ पे अवेलेबल नहीं थी आपकी। चलिए, जिसको रिक्वायर्ड हो मुझे मैसेज कर दीजिएगा, मैं लिंक जो है उन फॉरवर्ड कर दूंगा। सर आप लिंक जो है वो गूगल क्लासरूम में सेंड कर दें। अच्छा ठीक है, मैं कर देता हूँ।
ठीक सर, हो चुकी है। सर वो मैंने पूछना था कि अभी जो आपने आर्डिनो वगैरह दिखाई है वो हमारे पास अभी अवेलेबल तो नहीं है, वो प्रोटियस पे बनाना है या फिर फिजिकल बना के शो करना है? मैं मुझे ना समझ नहीं आई थोड़ी। अगर आपके पास नहीं है तो उसको रहने दें, वो मैंने जस्ट इसलिए कहा था कि अगर किसी के पास अवेलेबल है बोर्ड तो वो सिर्फ उसकी कनेक्टिविटी चेक करने के लिए या पहले से जो आप लोगों ने काम किया है उसको थोड़ा सा रिफ्रेश करने के लिए करना चाहें तो कर लें, वरना इसका मतलब आप थ्योरेटिकल पोर्शन है उससे कोई ताल्लुक नहीं है इसका, तो वो आपके ऊपर ही है। नहीं है तो रहने दें इसको, बाकी जो कोर्सेज से भी करना वो भी नेचर को आगे बढ़ते देखें। जी ठीक है, वो दरअसल ना सारा सामान तो यूनिवर्सिटी में पड़ा हुआ है, वैसे तो है तो लेकिन यूनिवर्सिटी में पड़ा हुआ नहीं, उसमें मैं इसलिए ये कह रहा हूँ ना, अगर किसी के पास है तो ठीक है, अगर नहीं है तो वो स्पेशली मतलब आपको अरेंज करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि अभी इसकी ज़रूरत नहीं है। प्रैक्टिकल आपके 20th of July से शुरू होंगे। तो सर वो ना मैंने कल की क्लास नहीं ली थी तो उसका लिंक वगैरह आप मिल सकते हैं कुछ? हाँ मैं उसका लिंक शेयर कर दूँगा। जी थैंक यू सर। चलिए ठीक है, आज का फिर इतना ही रखते हैं। अटेंडेंस जो है वो आपकी LMS पे होगी क्योंकि वो उसमें उसको आइडेंटिफाई करना थोड़ा मुश्किल हो रहा था, हमने नेम से किया हुआ तो रोल नंबर से मैच करना थोड़ा मुश्किल था। ठीक है सेशन आज का इतना ही रखते हैं, आज वो वॉइस प्रॉब्लम भी रही है काफ़ी, बाकी नेक्स्ट वीक से इसकी जो इंस्ट्रक्शंस है आर्डिनो की वो हम स्टार्ट करेंगे, तो प्रोग्रामिंग साइड भी थोड़ा जाएंगे। तो ठीक है, लेक्चर के हवाले से आप इतनी है, बाकी अटेंडेंस कर लेते हैं पहले सेक्शन ए की फिर सेक्शन बी की।